टेंशन न ले, दुनिया तमाशा खड़ा होके देख, इज्जत कमा भाई पैसा उड़ा, छोटे आएगा मजा तू करके तो देखो दे, होते यहाँ मजबूर के आंसू से, जिसकी हल्ला थी साली उसी की भैंस है। चल रही है पिक्चर तेरी आंखों के सामने, आंखों बोस अभी भी चैन है, जाना है मंजिल को पाना है, मंजिल की खातिर बदल नहीं तू खाना है, बकरा कटेगा सब में पटेगा, पेट तेरा भी भरेगा, फिर काहे घबराना है। सुन लो जो सारे ये फेक लोग हैं, वो फकिंग मन डाले तू खोपड़ी में, डरू ना मौत से ना किसी के बाप से, लिखता हूँ महलों का बैठ के मैं झोपड़ी में, लिखता हूँ महलों का बैठ के मैं झोपड़ी में। जिंदगी जिंदगी हाँ यही है जिंदगी, जिंदगी जिंदगी हाँ यही है जिंदगी।